For the scripture reading for today, Hebrew chapter 10, verse 35 to 39. इब्रानियों की किताब उसका दसवां बाब उसकी 35 से 29वीं आयत तक हम पढ़ेंगे। जिनके पास बाइबल्स हैं वो अपनी बाइबल्स को खोलें। हिब्रियो शिक्षा सम शिप ओ जल बुतो सम जल सम सब शिक्षु जल दादी। And I'm going to read in Urdu and Pastor Astor will come later to read in English. Okay, let us read. इब्रानियों की किताब उसका दसवां बाब उसकी 35 से 39वीं आयत तक। बस अपनी दलेरी को हाथ से ना दो, इसलिए कि उसका बड़ा अजर है, क्योंकि तुम्हें सफर करना जरूर है ताकि खुदा की मर्जी पूरी करके वादा की हुई चीज हासिल करो। और अब बहुत ही थोड़ी मुद्दत बाकी है कि आने वाला आएगा और देर ना लगाएगा। और मेरा रास्तबाज बंदा ईमान से जीता रहेगा, और अगर वो हटेगा तो मेरा दिल उससे खुश ना होगा। लेकिन हम हटने वाले नहीं कि हलाक हो, बल्कि ईमान रखने वाले हैं कि जान बचाएं। खुदावंत के जिंदा पाकलाम के पढ़े सुने जाने के वसीला से आप सबको बरकत हासिल हो। आमीन। Now I'm inviting for the Pastor Astor to come to read in English. Today's reading from the Bible, book Hebrews chapter 10, verse 25 to 29. So that not be throw away your confidence, it is will be riches you are it. You need to be perseverance to that what you have done. The God will done the will of God. You will receive what has His promised. For it's just a little, very little while, He will come in. He will, no, will come, will not delay. But my righteous one will live by faith. And is he shaken back, I will not be pleased with him. But he will. But we are not of those who shaken back and are destroyed, but of those who believe and are saved. Amen. Amen. Thank you very much, Pastor Astor. Now let us prepare ourselves for today's sermon. And what is the title for today? What is the title? Keep the confidence in Jesus Christ. It means Yesu Masih par apna bharosa barqarar rakho. Hallelujah. Amen. Masih Yesu mein hamara bharosa barqarar rehna chahiye. Aur yahan khulamat ka kaam hame batata hai ki hame uski dileri mein rehna hai. Dileri. Confidence. The thing that we are going to learn today is keep our confidence in Jesus Christ. While we are living in this world, there are so many struggle things comes in our life. जब हम इस दुनिया में रहते हैं तो बहुत सी ऐसी रिकावटें और ऐसी चीजें हमारे रास्तों में आती हैं जो हमारे confidence को, हमारी दिलेरी को, हमारे भरोसे को तोड़ डालती हैं। But Jesus is the one who never forsake us alone. कि यीशु मसीह जो हैं वो हमें अकेला नहीं छोड़ते। Amen. Because He promised that He always with us. Hallelujah. Amen. खुदा भी यीशु मसीह ने फरमाया कि मैं तुम्हारे साथ साथ रहूँगा। Not only He said that, He said I will be with you very end of the age. कि खुदा भी यीशु मसीह ने कहा कि मैं दुनिया के आखिर तक तुम्हारे साथ रहूंगा। और यहां हम देखेंगे द फर्स्ट थिंग वी हैव टू कंट्रोल आवर सेल्फ, होल्ड ऑन टू आवर कॉन्फिडेंस। कि हमें अपने
दिलेरी को अपने भरोसे को पकड़ कर रखना है. हालेलुया. If you want to go into heaven, if you want to go into the presence of the kingdom of God, अगर आप खुदावंद की बादशाही में जाना चाहते हैं तो अपने इस भरोसे को जो खुदावंद यीशु मसीह पर है इसे थामे रखें, इसे पकड़े रखें, ताकि शैतान जो है वो किसी तरह की रिकावट ना पा सके. हालेलुया. कहते हैं वो कहना स्नैच योर फेथ that you cannot able to go into heaven. Amen. Because our Jesus is the savior. Hallelujah. Amen. He died on the cross. To salib par hamari khatir hua aur usne hamari khatir jaan de di. He had paid the price through his blood. तो अपने खून की कीमत से हमें उस गुनाह की गिरफ्त से निकाल डाला. हालेलुया. हालेलुया. आमीन. प्रेज गॉड. नाउ द फर्स्ट थिंग वी हैव टू होल्ड ऑन टू योर कॉन्फिडेंस दैट आवर कॉन्फिडेंस वी हैव टू कीप इट अलाइव. हालेलुया. कि खुदावंद में जो हमारा दिलेरी है, जो हमारी भरोसा है, वो हमारा क्या होना चाहिए? कायम रहना चाहिए, क्योंकि खुदावंद हमारा हमारे साथ साथ है. हालेलुया. एंड द सेकंड थिंग दैट हियर वी कैन सी द परफेक्टनेस ऑफ द सेंट्स कि जो खुदा के राष्ट्रपास लोग हैं वो साबत कदमी के साथ अपनी जिंदगी को गुजार रहे हैं. हालेलुया. यू हैव अ होली मैन और होली पर्सन इज नॉट इजी टू लिव इन दिस वर्ल्ड. Because this world is a lot of corruption. Hallelujah. Lot of corruption. Sometimes we are very confused. How can I live in a righteous way? ये दुनिया जो है ये corrupt है. इस दुनिया में बहुत सी ऐसी corruption है कि आप ईमानदार होते हुए कभी कभी परेशानी में गिरफ्तार हो जाते हैं, क्योंकि हमारा तालक जो है वो इस मुल्क से नहीं है, इस दुनिया से नहीं है. We are not belongs to this world. We are belongs to heaven. Hallelujah. क्या हम खुदावंद की बादशाही में, हम खुदावंद की बादशाही के लिए चुने हुए लोग हैं. Hallelujah. We are chosen people of God. कि खुदावंद ने हमें चुन लिया है कि हम उसकी बादशाही में रहें. That we can live in the presence of His kingdom. Hallelujah. And the confidence of faith, हमारा ईमान जो हमारे ईमान का भरोसा है, ये बहुत अहमियत रखता है. Sometimes we lose our confidence when we lose our faith. When we saw the other people in this world, we are envious. We feel some jealousy. Why? As a believer, I am facing so many troubles all the time. But those people who live in this world, they don't have any troubles. They are very happy ever after in this world. जब आप इस दुनिया में रहते हैं, तो बहुत ही मुश्किलात का सामना करते हैं, और कभी-कभी सोचते हैं कि मैं मसीही होता हूँ, क्यों इतनी परेशानी में रहता हूँ? क्यों इतनी परेशानी मेरी ज़िंदगी में आती है? हालांकि जो लोग खुदा यीशु मसीह पर ईमान नहीं लाते वो खुशी के साथ इस दुनिया में रहते हैं. But we don't have to be jealous because we are not belongs to this world. Hallelujah. कि हम इस दुनिया के नहीं है, क्योंकि हम उस बादशाही के फर्जंद हैं. We have the kingdom of God. Hallelujah. And that's why we don't have to be lose our faith. When we saw something strange in our life, we don't have to be surprised. अगर कोई ऐसी चीज जो अनसरप्राइजिंग के साथ आपकी जिंदगी में आ जाती है तो परेशान होने की जरूरत नहीं है. आपको परेशान नहीं होना, क्योंकि खुदा भी यीशु मसीह ने अपने कलाम में बता दिया है कि ऐसी चीजें होंगी. Jesus has already told us in the Bible that those things are going to be happen in the future. That we don't have to be worried about anything. Amen. Because our God is with us.
हमें किसी चीज से भी परेशान होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि हमारा खुदावंद जो है वो हमारे साथ है। हालेलुया। Now I just want to read one verse, two verses from the 2 Corinthians chapter 3, verse 3 and 4. मैं खुदावंद के जिंदा पाक कलाम से दूसरा करिन्थियों उसका तीसरा बाब और उसकी तीसरी और चौथी आयत आपके सामने पढ़ूंगा। पहले मैं इंग्लिश में पढ़ूंगा, बाद में उर्दू में। You show that you are letter from Christ, the result of our ministry, written not with ink but with the spirit of the living God. Not on tablets of stones but on tablets of human hearts. Such confidence we have through Christ before God. Amen. जाहिर है कि तुम मसीह का वो खत हो जो हमने खादमों के तौर पर लिखा, स्याही से नहीं बल्कि जिंदा खुदा के रूह से, पत्थर की तख्तियों पर नहीं बल्कि गोशत की यानी दिल की तख्तियों पर। हम मसीह की मार्फत खुदा पर ऐसा ही भरोसा रखते हैं। हालेलुया। That we have the confidence in Christ because our confidence in Christ gives us hope to go into heaven. के खुदा यीशु मसीह को भरोसा रखने से हम उसकी बादशाही में दाखिल होते हैं। हालेलुया। There is no other way that we can find to go into heaven. Do you know any other way? Anybody know about any other way? There is no other way. There is only one way, and that way is Jesus. Hallelujah. कोई ऐसा रास्ता नहीं है जो हमें आसमान की बादशाही पर लेके जाए सिर्फ यीशु मसीह के बगैर। Hallelujah. Only God यीशु मसीह ऐसा रास्ता है जो हमें उसकी बादशाही में ले जाता है। There is no other name. कोई ऐसा नाम हमें नहीं बख्शा गया जिस नाम से हम निजात पाए। हालेलुया। There is only one name, Jesus can give us eternal life. Praise God. Hallelujah. Now God has loved us. In John 3:16 says, For God loves so loved the world that whoever believe in Jesus will not get perished but have eternal life. Hallelujah. जो भी खुदावंद ईमान लाएगा, क्योंकि खुदावंद ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हिलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। हालेलुया। God wants us to give us eternal life and that's why he wants us to have keep our confidence in Jesus. खुदावंद चाहता है कि हम हमेशा की जिंदगी पाए और खुदावंद चाहता है कि ये हमेशा की जिंदगी जो है वो हम खुदावंद यीशु में पाए। हालेलुया। ये हमेशा की जिंदगी सिर्फ खुदावंद यीशु मसीह देता है जो कोई उस पर ईमान लाता है। Whoever believes in Jesus will get eternal life. There is no hindrance of our religion or caste or nationality, color or whatever. There, whoever. Black, white, yellow, whatever. Whoever believes in Jesus will get eternal life. खुदावंद के हजूर कोई रंग, कोई मजहब, कोई नेशनलिटी नहीं है। जो कोई खुदावंद के मसीह पर ईमान लाता है, खुदावंद उसे हमेशा की जिंदगी तोहफे में देता है। हालेलुया। Now here we can see there is a. Let's go back to our Hebrew chapter 10. And I just want to read verse 19. 19. 19. उसकी 19वीं आयत में पढ़ूंगा। बस है भाइयों, चूंकि हमें यीशु के खून के सबब से उस नई और जिंदा राह से पाक मकान में दाखिल होने की दिलेरी है। हालेलुया। आई एम नॉट गोइंग टू रीड इन इंग्लिश आल्सो वर्स 19। देयरफॉर ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, सिंस वी हैव कॉन्फिडेंस इनटू द मोस्ट हाई प्लेस बाय द ब्लड ऑफ जीसस,
Hallelujah. Amen. Without the blood of Jesus, we are not able to go into the most high place. Hallelujah. Because Jesus has given us self-confidence. You know, there are so many people say, if you want to get success in your life, the first thing you have your self-confidence. Amen. लोग कहते हैं कि अगर आप अपनी जिंदगी में कामयाब होना चाहते हैं तो अपने आप में self-confidence पैदा करें. But there are so many people, they have no self-confidence. And they got in trouble. बहुत ऐसे लोग हैं जो सोचते तो हैं कि मैं सेल्फ मेरे में बहुत सेल्फ कॉन्फिडेंस है, मेरे में बड़ी दलेरी है, मेरे में बड़ा भरोसा है, मैं ये कर दूंगा, मैं वो कर दूंगा. मगर वो अपने आप को क्या कर रहे हैं? वो अपने आप को झूठ बोल रहे हैं. They don't have self-confidence. Self-confidence gives you a hope that you can do something. Hallelujah. Amen. Self-confidence है वो अपने आप को हिम्मत देता है कि आप कुछ कर सकते हैं. आप में दलेरी पैदा करता है कि आप कुछ कर सकते हैं. Wake up, Harun. Harun, pastor, wake up, Harun. Oh, hallelujah. And verse 22. Let's read 22. Verse 22. He's sleepy head. Yeah. Hebrew chapter 10, verse 22. Let us draw near God. Okay, let's read into English first. Yes. Let us draw near to God with a sincere heart and with the full assurance that the faith brings, having our hearts sprinkled to cleanse us from a guilty conscious and having our body washed with pure water. Amen. Now, भाई श्री आज क्या कहती है? तो आओ हम सच्चे दिल और पूरे ईमान के साथ और दिल के इल्जाम को दूर करने के लिए दिलों पर छींटे लें और बदन को साफ पानी से धोकर खुदा के पास चलें. हालेलुया. क्या हमें अपने आप को क्या करना है? अपने दिल को साफ करना है. We have to cleanse our heart by the blood of Jesus. Hallelujah. के खुदावन के खून से हमें अपने आप को दिल को क्या करना है? साफ करना है, ताकि हमारे दिलों में किसी तरह की खराब सोचें, नेगेटिव थॉट्स ना आए. And we cannot think any negative thoughts. Yeah, as a human, you always have positive and negative sources all the time. If you are very possessive for the positive thoughts, you got in trouble. If you have a negative thought, you got in trouble. You should have to have a balance. Yeah? The balanced life is very important. Right. Yeah, Khudavand hame batata hai ki hamari positive thoughts itni zyada nahi honi chahiye ki hum pareshani mein ho jaye. ऐसी नेगेटिव नहीं होनी चाहिए कि हम परेशानी में, बल्कि हमें बैलेंस के साथ, हालेलुया, बैलेंस के साथ अपनी जिंदगी को गुजारना है. एंड हाउ वी कैन डू दैट? कॉन्फिडेंस इन जीसस क्राइस्ट. हालेलुया. कि हमें खुदावंद में अपना भरोसा कायम रखना है, हमें खुदावंद में अपनी दलेरी को कायम रखना है, हमें खुदावंद के बातों पर कायम रहना है. हालेलुया. वी हैव टू कीप ऑन द वर्ड ऑफ गॉड. इफ समबडी कम एंड से आई एम अ पास्टर एंड ही टीचिंग समथिंग एल्स, यू डोंट हैव टू बिलीव. अगर कोई पादरी साहब आपके पास आता है और वो कहता है कि मैं आपको कलाम देता हूं और वो कलाम से नहीं है, तो आप उसको ना सुने. हालेलुया. बिकॉज ही इज अ लायर. He don't know what the Bible is talking about. Hallelujah. What the word of God is talking about. Because the word of God is giving us eternal life. The living life that we have in this world and we're going to have in the kingdom of God. Hallelujah. Amen. क्या खुदावंद का कलाम हमें हमेशा की जिंदगी देता है? वो जिंदगी जो हम यहाँ गुजार रहे हैं,
और जो जिंदगी जो आने को है खुदावंद की बादशाही में है ले लियो that we have what we have to do we have to keep our confidence हमें अपनी दिलेरी को मजबूती से पकड़े रहे कि शैतान उसे छीन ना सके हालेलुया now the verse 25 I just want to read again verse 25 not giving up meeting together as some are in the habit of doing but encouraging one another and all the more as you see the day approaching मैं 25वें वचन पढूंगा कहती है और एक दूसरे के साथ जमा होने से बाज ना आए जैसा बाज लोगों का दस्तूर है बल्कि एक दूसरे को नसीहत करें और जिस कदर उस दिन के नजदीक होते हुए देखते हो उसी कदर ज्यादा किया करो हालेलुया वी हैव टू वेट फॉर द सेकंड कमिंग ऑफ जीसस हालेलुया हमें खुदावंद के वापस आने का इंतजार करना है आमीन अगर आज मुझे आज जब हमारी दोपहर में बाइबल स्टडी थी टुडे आफ्टरनून आफ्टर द वर्शिप समबडी से अंटिल हाउ आई हैव टू वेट फॉर जीसस डू यू नो द टाइम आई सेड आई डोंट नो द टाइम ओनली गॉड नोस द टाइम व्हेन दिस टाइम विल कम हालेलुया मैं वो वक्त को नहीं जानता कि खुदावंद कब आएगा ये मिस्ट्री है ये खुदावंद जानता है कि खुदावंद कब आएगा है हालेलुया खुदावंद अभी भी आ सकता है खुदावंद कल भी आ सकता है खुदावंद कहीं भी आ सकता है ये खुदावंद का अपना काम है हालेलुया ओनली गॉड नोज व्हेन एंड हाउ ही विल कम टू दिस वर्ल्ड बट द फर्स्ट थिंग वी हैव टू प्रिपेयर आवरसेल्फ आमीन वी हैव टू स्टैंड बाय For his second coming. Hallelujah. Amen. That when Jesus will come back again. Amen. That when God will come back again. That when Jesus will come back again. What do we have to do until that time? We have to wait. Because Khudavand's paakram has already told us. The 37th verse says. And now there is a little bit left. That when he will come back again. He will not do it. और मेरा रास्तबाज बंदा ईमान से जीता रहेगा और अगर वो हटेगा तो मेरा दिल उसे खुश ना होगा आई जस्ट वॉन्ट टू रीड वर्स 37 फॉर इन जस्ट अ लिटल व्हाइल ही हु इज कमिंग विल कम एंड विल नॉट डिले एंड बट माय राइटियस वन विल लिव बाय फेथ एंड आई विल टेक नो प्लेजर In the one who shrinks back, क्या खुदावंद कहता है जो अपने ईमान से बदल जाता है, जो backslider हो जाता है, खुदावंद उसे खुश नहीं होता. The people who just backsliding God, why they are very faithful Christians, but after some of the reasons come up, they far away from the church, they left the church, and Jesus says. I will not happy with those people. Hallelujah. Amen. God is not happy those people who come and go, come and go. God wants us to keep our stand. Hallelujah. Amen. God wants us to keep our confidence and keep our faith until the time will come. Hallelujah. Amen. Until the time when Jesus is coming back. Hallelujah. We have to prepare ourselves. We have to wait for that time. And Hebrew chapter 3 verse 1 says, Fix your thoughts on Jesus. Hebrew 3 bab uski pehli ayat kehti hai ki hame apni aankhein apni jo soch hai wo khudawand par rakhni hai kyunki wohi hamara nijat dehinda hai. Hallelujah. Because he is our savior. He is the one who saves us. From the everlasting punishment, there is no one in the world that you can find. Maybe you know there are so many great people among in this world,
But nobody like Jesus. Hallelujah. Amen. Jesus is the great, greater than the old people in this world. कि खुदावन से बढ़कर कोई नहीं. हालांकि इस दुनिया में आप बहुत से ऐसे अकलमंद और जहीन और बड़े समझदार लोगों को जानते हैं, मगर खुदावंद यीशु मसीह के सामने वो कुछ नहीं है. बिकॉज हमारा खुदावंद जो है वो खुदा बाप है, खुदा बेटा और खुदा रूह कुदस है. हालेलुया. बिकॉज आवर जीसस इज द फादर गॉड, द सन एंड द होली स्पिरिट. हालेलुया. Now the verse 35, I just want to read again. 35. So do not throw away your confidence, it will be richly rewarded. पैंतीस आयत क्या कहते हैं, बस अपनी दिलेरी को हाथ से ना दो, इसलिए उसका बड़ा अजर है. Now you see, if we cannot keep away our confidence in Jesus, we will richly reward it. And what is your reward? What is your reward? The kingdom of heaven. The eternal life. That is the reward that Jesus has prepared those who keep their confidence in Him. Hallelujah. Amen. जो खुदावंद यीशु मसीह में दिलेरी के साथ, साबित कदमी के साथ अपनी जिंदगी को गुजारते हैं, खुदावंद उन्हें क्या देता है, बड़ा अजर देता है, उन्हें इनाम देता है. और वो कौन सा इनाम है जी? हमेशा की जिंदगी, खुदावंद की बादशाही. उसके लिए अपने आप को तैयार करें. और हिब्रियों दूसरा बाब उसकी 14वीं और 18वीं आयत जब हम पढ़ते हैं तो उसमें लिखा है कि खुदावंद यीशु मसीह जो है वो हमारी मदद करता है. जीसस इज एबल टू हेल्प. Hebrews chapter 2 verse 14 to 18. When we read, we can find out that Jesus is the one who is able to help those who keep their confidence in Jesus. Hallelujah. Amen. Now today, we have to think about ourselves. Aaj hume sochne ki zarurat hai, samajhne ki zarurat hai ki main kis stand par hoon. क्या मैं अपने ईमान को खो रहा हूं? क्या मेरी दिलेरी मुझसे कम हो रही है? तो खुदावंद के पास आए. जस्ट कम टू जीसस. खुदावंद यीशु मसीह से मांगे, क्योंकि वो ही आपकी मदद करने को आगे आएगा. हालेलुया. देयर इज ओनली वन पर्सन दैट कम इनटू योर स्ट्रेस, इनटू योर प्रॉब्लम्स, एंड ही इज एबल टू हेल्प. And He is Jesus. Hallelujah. Amen. Let us close our eyes and think about ourselves and ask God that, Father God, we are so thankful that You always with us. कि खुदावंद बाप यीशु हम तेरा शुक्र चाहते हैं कि तू हर वक्त हमारे साथ रहता है. Father God, we pray that You has given us the word that we have to keep our confidence until the time will come. कि खुदावंद बाप यीशु तू हमें कहता है कि हमें अपनी इस दिलेरी को, अपने भरोसे को उस वक्त तक कायम रखना है जब तू वापस आएगा. खुदा बाप यीशु अपने कादर यीशु नाम के सिलसिले में बरकत उठाकर, फादर गॉड वी प्रे दैट यू कैन ब्लेस ईच वन ऑफ अस एंड फादर गॉड टू ब्लेस आवर वर्ल्ड विद इन चर्च, ब्लेस आवर सेवियर मिशन चर्च ऑफ पाकिस्तान एंड ब्लेस आवर सेवियर फेलोशिप इंटरनेशनल. फादर गॉड टू ब्लेस एवरी वन ऑफ अस. खुदा बाप यीशु मैं तेरा शुक्र चाहता हूँ अपने वर्ल्ड विजन चर्च के लिए और अपने सेवियर मिशन चर्च ऑफ पाकिस्तान के लिए, सेवियर ऑफ द वर्ल्ड फेलोशिप इंटरनेशनल के लिए. तो खुदा बाप यीशु जहां जहां आज तेरी आप आजाद हो रहे हैं, तेरी यीशु का मसा चाहते हैं, तेरे इकराम का मसा चाहते हैं, तेरी रहमत चाहते हैं. Father God, we pray that you can bless your people, you can give the confidence in your people that until you will come, they will stand by and they will be able to go into your presence. Ke baba ke sab jo tujh mein kaim hai, dileri mein hai, jab tu aayega tu unhe apne saath lekar jayega. Aur kada baba se jo nahi aa sake उनके लिए भी दुआ चाहते हैं. फादर गॉड, व्होएवर हु विल नॉट केम टुडे, वी प्रे दैट यू कैन ब्रिंग देम नेक्स्ट वीक.
And Father God, we thank you for everything that you have done in our life. खुदा भाभी इस वक्त तेरा शुक्र चाहते हैं तमाम बातों के लिए पूरी आबादत में तूने रहमिया फाज की और बाकी माना प्रोग्राम को भी तेरे से मिलाते हैं फादर गॉड टू ब्लेस ईच वन ऑफ अस एंड यूज अस माइटली फॉर योर वर्क और खुदा भाभी इस वक्त को बरकत और अपने काम के लिए इस्तेमाल कर सब कुछ मांगते हैं तेरे प्यारे चलाने यीशु नाम के वसीले से आई प्रे इन जीसस नेम आमीन खमसा विदा थैंक यू वेरी मच